चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम इस CRT टीवी का ऑडियो सेक्शन के बारे में बात करेंगे। तो ऑडियो सेक्शन कहाँ पे होता है, तो उसका पूरा डिटेल्स, कैसे काम करता है, कितना वोल्ट पर ऑपरेट होता है, क्या क्या वोल्टेज यहाँ पे रहता है। तो चलिए, पहले तो ऑडियो सेक्शन स्पीकर के जो वायर रहेगा उसका ही बगल में रहेगा जो आईसी, वही ऑडियो सेक्शन के लिए आईसी होगा। तो बेसिकली एक एम्पलीफायर आईसी है, यहाँ पे 7297 2003 2003, ठीक है। 7297S भी रहता है, ठीक है। 7297 और 7297S, ठीक है। 7297 और भी बहुत सारा आईसी हो सकता है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे आईसी जो रहता है 72 जो 7297 है और 7297S में इन बिल यहाँ पे स्टैंड बाय और जो म्यूट के लिए वोल्टेज अलग से देना पड़ता है, तभी ये आईसी ऑन होता है, ठीक है। तो इसीलिए ये जो वोल्टेज है स्टैंड बाय के लिए 5 वोल्ट और म्यूट के लिए 3 वोल्ट। तो ये जो वोल्टेज है दोनों में ही 3.3 अगर देंगे तो ये स्टैंड बाय से रिलीज कर जाता है और म्यूट भी हट जाता है। तो ये जो वोल्टेज है ये यहाँ पे इस रेगुलेटर की मदद से आता है, लेकिन कंट्रोल आईसी से होता है। यहाँ पे जो 5 वोल्ट और जो 3 दोनों ही 3.3 वोल्ट होगा तो चल जाएगा, ठीक है। 5 वोल्ट तो यहाँ से आता है, रेगुलेटर से 5 वोल्ट आता है, लेकिन उसके बाद यहाँ पे ट्रांजिस्टर रहता है, वो वहाँ पे रोक के रखता है। उसके बाद ट्रांजिस्टर का बेस पे जब आईसी से सिग्नल आता है तभी वो रिलीज करता है। तो अगर साउंड नहीं आ रहा है तो उस केस में आपको देखना है कि यहाँ पे ये जो वोल्टेज है 5 वोल्ट स्टैंड बाय के लिए और जो म्यूट है वो भी 5 वोल्ट, वो एक्चुअल में रिलीज हो रहा है कि नहीं, ठीक है। इस पिन पर पहुंच रहा है। इसका जो पिन नंबर है 6 और 7 नंबर पिन पर यहाँ पे स्टैंड बाय और म्यूट के लिए वोल्टेज आता है। तो वैसे यहाँ पे जो आईसी लगा हुआ है किसी किसी आईसी में स्टैंड बाय और जो म्यूट का सिस्टम नहीं रहता है। तो उस केस में क्या होता है कि सिर्फ म्यूट का ही सेक्शन इनबिल्ट यहाँ पे ट्रांजिस्टर के मदद से दिया जाता है कि जब टीवी ऑन होगा तभी म्यूट से रिलीज होगा, नहीं तो वो म्यूट ही रहेगा। तो ये भी एक ऑडियो का जो प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पे रहता है, क्योंकि आप देखे होंगे कि किसी किसी टीवी में आप स्टार्टिंग करने से ही फटाक करके कुछ आवाज आता है स्पीकर पर, वो एक्चुअली म्यूट प्रोटेक्शन को हटा दिया गया है। किसी खराबी के कारण वो म्यूट प्रोटेक्शन को हटा दिया गया। लेकिन अगर एक अच्छा और ये सर्किट ठीक वाला अगर टीवी होगा तो स्टार्ट करने से ही स्पीकर पर कोई आवाज नहीं आएगा, कुछ टाइम बाद ही आएगा, ठीक है। यही इसका प्रोसेस है कि कुछ टाइम बाद ही यहाँ से सिग्नल जनरेट होता है, तभी इस आईसी को म्यूट और स्टैंड बाय मोड का सिग्नल मिलता है। म्यूट रिलीज करता है, स्टैंड बाय मोड का सिग्नल मिलता है इस 7297 आईसी को। नहीं तो सिर्फ जहाँ पे म्यूट रहता है वो म्यूट उसके बाद हटता है, पहले से वो म्यूट में रहेगा, ठीक है। जैसे ही ऑन होगा म्यूट से वो हटेगा, म्यूट रिलीज करेगा। तो इसका ऑपरेटिंग वोल्टेज कितना हो सकता है? वैसे 15 वोल्ट से लेकर 12 वोल्ट तक यहाँ पे इनपुट रहता है, और किसी किसी हायर एंड अगर बहुत ज्यादा साउंड वाला एम्पलीफायर आईसी लगा, लगभग किसी किसी में 7260 और 7266 प्लस माइनस वोल्टेज वाला भी, वहाँ पे डुअल वोल्टेज वाला भी आईसी रहता है किसी किसी में। तो उसका क्या होता है कि वो काफी ज्यादा पावर कंज्यूम भी करता है और उसका साउंड भी ज्यादा है, तो उसका वोल्टेज अलग होता है, लगभग 20 वोल्ट भी हो सकता है। लेकिन नॉर्मली आपको ज्यादातर 12 वोल्ट से लेकर 16 वोल्ट के अंदर ही मिलेगा। लेकिन नॉर्मली 12 वोल्ट से लेकर 16 वोल्ट के अंदर ही आपको वोल्टेज मिलेगा, इससे ज्यादा आपको नहीं मिलेगा। तो किसी किसी आईसी ऐसा भी होता है कि यहाँ पे हाई वोल्टेज आ जाने पर
ये प्रोटेक्शन मोड पे चला जाता है। आप इसको ऑन नहीं कर सकते, यहाँ से साउंड ही नहीं निकलेगा। स्टैंड बाय रिलीज करने के बाद भी साउंड नहीं निकलेगा, क्योंकि यहाँ पे आपने हाई वोल्टेज इनपुट कर दिया है। तो उस केस में आप देखिए जरूर। बेसिकली 16 वोल्ट के अंदर ज्यादातर आईसी यहाँ पे काम करता है। किसी किसी केस में ऐसा दिखाया गया है कि यहाँ पे ईएसटी का वोल्टेज भी बढ़ गया और यहाँ पे भी वोल्टेज बढ़ गया। तो एक्चुअल में जब यहाँ से वोल्टेज ज्यादा आता है तब सभी का यहाँ पे जो भी आउटपुट होता है सभी का वोल्टेज ही ज्यादा आता है। तो ऐसा नहीं कि सिर्फ इसका वोल्टेज ज्यादा आएगा। तो सभी का अगर वोल्टेज ज्यादा है तो पूरा ही आपको वोल्टेज को पहले घटाना पड़ेगा। पावर सप्लाई के यहाँ पे जो फीडबैक सिस्टम है यहाँ से वोल्टेज इंक्रीज हो जाता है। तो इसको घटा के उसके बाद यहाँ पे काम करना होगा। यहाँ पे 16 वोल्ट से लेकर 12 वोल्ट के अंदर ही ज्यादातर वोल्टेज अच्छा माना जाता है और अच्छा इतना ही ज्यादातर होता है। ठीक है, किसी किसी में 18 वोल्ट भी होता है, लेकिन हायर वोल्ट पर काम करने से ये हीट भी ज्यादा होगा। और वैसे हर आईसी का एक स्पेसिफिक ऑपरेटिंग वोल्टेज होता है जहाँ पे वो अच्छा काम करता है। तो बेसिकली आपको ये भी ढूंढ लेना है कि इस आईसी का डाटा शीट में क्या लिखा है कि ये कितना वोल्ट पर अच्छे से ऑपरेट होगा। तो उस हिसाब से आपका देख लेना होगा कि यहाँ पे कितना वोल्ट होना चाहिए। ठीक है, आईसी के हिसाब से ये वेरी करता है। तो आशा करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे कि कैसे इसको कितना कितना यहाँ पे वोल्टेज रहता है। वैसे इसका अगर ऑडियो नहीं आ रहा है, इस आईसी से ऑडियो यहाँ तक पहुंच नहीं आ रहा है, तो कैसे चेक करेंगे? पहले तो इसका इनपुट सेक्शन चेक करेंगे कि यहाँ पे इस आईसी का इनपुट पोर्शन कौन है, कहाँ से यहाँ पे इनपुट हो रहा है ऑडियो। तो उस जगह पर अगर आप आईसी के तरफ से खोल के आप टच करेंगे तो यहाँ पे कुछ हमिंग वगैरह आ गया, यहाँ पे कुछ हमिंग वगैरह आएगा। ठीक है, जैसे ही टच करेंगे हमिंग वगैरह आएगा। अगर आ रहा है तो उसका मतलब आईसी सही है। लेकिन हाँ, यहाँ पे 7 और 6 नंबर पिन पर वोल्टेज होना चाहिए, तभी ये ऑन होगा। तो स्टेप बाय स्टेप जो जो चीज आपको चेक करना है वो आपको चेक करके आईसी को पहले आपको स्टैंड बाय से रिलीज करना पड़ेगा और म्यूट को हटाना पड़ेगा, तब ये आईसी से साउंड निकलेगा। तो अगर साउंड इस आईसी से नहीं आ रहा है तो अभी का जो ज्यादातर टीवी होता है वो तो सेट टॉप बॉक्स से चलता है, तो आप डायरेक्ट यहाँ से साउंड यहाँ तक जंपर कर सकते हो। तब टीवी का रिमोट का जो वॉल्यूम है वो काम नहीं करता है, लेकिन साउंड आ जाता है। बेसिकली यहाँ पे साउंड में क्या होता है कि उतना ज्यादा यहाँ से साउंड अगर निकल रहा है वो तो सही है, लेकिन बीच में कोई भी ऐसा हो सकता है कुछ कैपेसिटर कुछ रेजिस्टेंस के कारण साउंड ना पहुंचे, तो उसको आप चेंज करके देख सकते हो। ठीक है, लेकिन क्या है कि इतना ज्यादा मैटर नहीं करता टीवी का रिमोट, तो इसलिए डायरेक्ट भी बहुत सारे लोग कर देते हैं एक बार, तो वो भी प्रॉब्लम कुछ भी नहीं है। लेकिन हाँ, तब शायद साउंड में थोड़ा सा ज्यादा या फिर कमी महसूस हो सकता है। ठीक है, तो आपको वो यहाँ पे जो भी रेजिस्टेंस भाया होके जाता है तो उसका रेजिस्टेंस को कहाँ से खोल के आपको लगाना है वो आपको देखना पड़ेगा। अगर आप बहुत दूर खोलोगे, आईसी के पास से खोलोगे तो और यहाँ पे से इनपुट आप ऑडियो का वहां तक पहुंचाओगे तो यहाँ पे जो रेजिस्टेंस का वैल्यू है वो बहुत ज्यादा होगा, तो साउंड यहाँ पे कम आएगा। तो उस हिसाब से यहाँ पे आईसी के पास अगर आप इनपुट करेंगे तो ज्यादा आपको साउंड मिल सकता है। तो ऑडियो का पोर्शन काफी सिंपल है, आपको यहाँ पे ज्यादा कुछ ध्यान नहीं देना है। सिर्फ ऑडियो आईसी एक्टिव है कि नहीं, ऑडियो आईसी का इनपुट पोर्शन पर आप अगर टच करेंगे तो स्पीकर पर हमिंग आना चाहिए। अगर आ रहा है तो आईसी ओके है। उसके बाद आगे का काम आप डायरेक्ट भी कर सकते हो, या फिर आईसी से कितना नंबर पिन से ऑडियो आउटपुट निकल रहा है उसको आपको ढूंढना पड़ेगा। और आईसी में ये जो ऑडियो इनपुट है ये क्या जा रहा है कि नहीं वो आपको देखना पड़ेगा। आईसी से यहाँ से आईसी में ऑडियो जाएगा, उस आईसी से फिर यहाँ तक ऑडियो पहुंचेगा। तो यहाँ से इनपुट हो रहा है, यहाँ से अगर आउटपुट नहीं हो रहा है तो आईसी से प्रॉब्लम है। अगर यहाँ पे ही इनपुट नहीं हो रहा है तो यहाँ तक इससे और यहाँ पे जो कनेक्शन है उसको आपको देखना पड़ेगा। तो सिंपल सा चीज है, आशा करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे। तो आगे ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, और इससे रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, बाय।